स्वागत है आपका इंडिया डेली पर। मैं हूं आपके साथ पलक सहगल। न्यूज बुलेटिन की शुरुआत करेंगे देश दुनिया की 50 बड़ी खबरों के साथ। जम्मू कश्मीर के सोनमर्ग में हुई सीजन की पहली बर्फबारी से लोगों के चेहरे खिले। गुलमर्ग में सीजन की पहली बर्फबारी के साथ ठंड की दस्तक। सीजन की पहली बर्फबारी को देख सैलानियों के चेहरे खुशी से खिलखिला उठे। जम्मू कश्मीर के डोडा में भी मौसम की पहली बर्फबारी। पर्यटक बर्फबारी का आनंद लेते आए नजर। हिमाचल में बारिश बर्फबारी से दिसंबर जैसी ठंड। तीसरे दिन भी लगातार बारिश के चलते मनाली में तापमान में गिरावट। उत्तराखंड में मौसम ने ली करवट। केदारनाथ धाम में भी हुई सीजन की पहली बर्फबारी। भक्तों के चेहरे खिले। दिल्ली एनसीआर में हुई जोरदार बारिश से दिल्ली एनसीआर का मौसम भी हुआ ठंडा। मौसम विभाग ने बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया। हरियाणा के अंबाला में भारी बारिश से फसलों को पहुंचा नुकसान। तेज हवा के साथ हुई बारिश ने किसानों की चिंता बढ़ाई। हरियाणा के 17 जिलों में बारिश का अलर्ट जारी। 6 जिलों में मूसलाधार बारिश की संभावना। दार्जिलिंग में बारिश और लैंडस्लाइड से तबाही। मिरिक में पर्यटन उद्योग को भारी नुकसान। लैंडस्लाइड के बाद से खाली पड़े होटल और दुकान। मध्य प्रदेश में 2 और कफ सिरप निकले जहरीले। अब तक 11 लोगों की मौत। सुप्रीम कोर्ट में याचिका दायर। चीफ जस्टिस पर हमले की पीएम मोदी ने की निंदा। पोस्ट साझा कर कहा, यह अत्यंत निंदनीय। उन पर हुए हमले से हर भारतीय को दुख पहुंचा। लोक गायिका मैथिली ठाकुर लड़ सकती है बिहार विधानसभा चुनाव। उन्होंने बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव विनोद तावड़े और गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय से मुलाकात की। बिहार विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस नेता अशोक गहलोत ने कहा, हम कल बिहार जाएंगे, प्रचार करेंगे, हम सब मिलकर चुनावी मैदान में उतरेंगे। कारोबारी से 60 करोड़ के धोखाधड़ी मामले में शिल्पा शेट्टी का बयान दर्ज। ईओडब्ल्यू ने रिकॉर्ड किया शिल्पा शेट्टी का बयान। मुख्यमंत्री रेखा गुप्ता ने महर्षि वाल्मीकि की जयंती पर कहा, शहर में विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए जा रहे हैं। सरकार स्वच्छता और सुरक्षा प्रदान करने के लिए प्रतिबद्ध। गुजरात के गांधीनगर में भारतीय वायुसेना का 93वां वर्षगांठ समारोह। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल हुए शामिल। जौनपुर में विसर्जन शोभा यात्रा पर बवाल। लाठीचार्ज का वीडियो वायरल। बीजेपी नेता ने पुलिस पर लगाया दबंगई का आरोप। पीलीभीत में भड़काऊ वीडियो वायरल। मौलाना ने बच्चों को भी उकसाया। हिंदू संगठनों में आक्रोश। मामले की जांच में जुटी पुलिस। दिल्ली के मंगोलपुरी में एक बार फिर से चाकूबाजी। एक ही परिवार के 3 लोगों पर चाकू से हमला। परिवार के तीनों सदस्यों की हालत गंभीर। दिल्ली में पुलिस ने चोरी की गुत्थी को सुलझाया। मुख्य आरोपी समेत 3 आरोपी गिरफ्तार। गहने और 9,96,000 कैश बरामद। दिल्ली में विदेशी ट्रांसजेंडर गैंग का भंडाफोड़। 10 बांग्लादेशी ट्रांसजेंडर गिरफ्तार। अवैध रूप से दिल्ली में रह रहे थे। दिल्ली के ईस्ट ऑफ कैलाश में मुठभेड़ में हत्या का आरोपी ढेर। आरोपी पर था 50,000 का इनाम। मथुरा में पुलिस और स्वॉट टीम को मिली बड़ी सफलता। लूट की घटना का किया खुलासा। पुलिस ने 3 शातिर लुटेरों को किया गिरफ्तार। बिजनौर में मुठभेड़ के बाद आरोपी गिरफ्तार। अपहरण दुष्कर्म के केस में पुलिस की कार्रवाई। पुलिस की फायरिंग में आरोपी घायल। नोएडा में अंतर्राज्यीय वाहन चोर गैंग का पर्दाफाश। पुलिस ने 3 चोर को किया गिरफ्तार। मोबाइल, कैश और कार की नंबर प्लेट बरामद। पंजाब एंटी नारकोटिक्स टास्क फोर्स की बड़ी कार्रवाई। एक व्यक्ति को हिरासत में लिया। आरोपी के पास से 2 किलो 146 ग्राम हेरोइन बरामद। यूपी के उन्नाव में एसपी और एएसपी ने किया औचक निरीक्षण। सड़क पर उतरकर बाईपास का किया औचक निरीक्षण। अधिकारियों को दिए सख्त निर्देश। फरीदाबाद में आज होगा सूरजकुंड दिवाली मेले का भव्य समापन। केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल खट्टर करेंगे समारोह में शिरकत। दमोह में बड़ी तादाद में नकली मावा बरामद। पुलिस और खाद्य विभाग की टीम ने की कार्रवाई। नकली मावा को जांच के लिए भोपाल भेजा। झांसी में दादा ने की पोते की हत्या। 100 रुपए के लिए 8 साल के पोते की गला दबाकर हत्या की। पुलिस ने आरोपी को गिरफ्तार किया।
यूपी के बागपत में अल्ट्रासाउंड सेंटर पर छापा। स्वास्थ्य विभाग की टीम ने मारा छापा। टेक्नीशियन कर रहा था अल्ट्रासाउंड। शरद पूर्णिमा के अवसर पर श्री महाकालेश्वर मंदिर में की गई भोग आरती। भोग आरती के दौरान बाबा महाकाल को खीर का भोग लगाया। प्रयागराज में कार्तिक मास के अवसर पर श्रद्धालुओं ने यमुना नदी में पावन स्नान किया। बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं ने यमुना नदी में स्नान किया। अमृतसर में LPAI फिटनेस रन का आयोजन। इस दौरान बड़ी संख्या में लोगों ने हिस्सा लिया। दूसरी बार प्रेग्नेंट कॉमेडियन भारती सिंह बेबी बम फ्लॉन्ट करते आई नजर। कांतारा चैप्टर 1 बॉक्स ऑफिस पर मचा रही तहलका। कांतारा चैप्टर 1 ने भारतीय बॉक्स ऑफिस पर कुल 250 करोड़ से ज्यादा कलेक्शन किया। नॉर्थ कैलिफोर्निया में बड़ा हादसा। कैलिफोर्निया में मेडिकल हेलीकॉप्टर क्रैश। हाईवे पर क्रैश हुआ मेडिकल हेलीकॉप्टर। गाजा में सीज फायर को लेकर हमास और इजरायल के बीच बातचीत। इसी बीच राष्ट्रपति ट्रंप का बयान आया सामने। कहा, मेरा मानना हमास कुछ बहुत अहम बातों पर सहमत हुआ। ब्राजील के राष्ट्रपति लूला के बदले सुर टैरिफ कम करने के लिए ट्रंप से की बातचीत। ट्रंप प्रशासन ने जुलाई में ब्राजीलाई उत्पादों पर 40% टैरिफ लगाया था। फ्रांस के पीएम सेबेस्टियन लेरकोनू ने महज 27 दिन में इस्तीफा दिया। उन्होंने 9 सितंबर को प्रधानमंत्री का पद संभाला था। 6 अक्टूबर को दे दिया इस्तीफा। इटली में दर्दनाक हादसा। ट्रक ने कार को मारी जोरदार टक्कर। हादसे में 4 भारतीय नागरिकों की मौत, 6 लोग गंभीर रूप से घायल।